back to my channel and welcome back to another video. First topic is discriminant. The expression b square minus 4ac of a quadratic formula is called the discriminant. It is denoted by capital D. The discriminant determines the nature of the roots of the quadratic equations. Okay, so जो हम quadratic formula यूज़ करते हैं that is a x is equals to minus b अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस 4ac डिवाइडेड बाई 2a. इसमें जो हमारे पास अंडर रूट में टर्म होती है बी स्क्वायर माइनस 4ac, इसे हम कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट. इसे हम कैपिटल डी से डिनोट करते हैं. डिस्क्रिमिनेंट जो है वो बहुत शॉर्ट वे है रूट्स फाइंड करने का किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशंस की. सही है. सो नेचर ऑफ रूट्स सेकंड टॉपिक. अब किस तरीके से फाइंड करेंगे हमें ये देखना है. सो नेचर ऑफ रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन थ्रू डिस्क्रिमिनेंट. डिस्क्रिमिनेंट के थ्रू डिस्क्रिमिनेंट को यूज़ करके हम किस तरीके से नेचर ऑफ रूट्स फाइंड करेंगे. The roots of the quadratic equation ax square plus bx plus c is equals to 0 are the quadratic formula minus b plus minus under root b square minus 4ac and the discriminant is b square minus 4ac. Okay, तो quadratic equation जिसकी जनरल फॉर्म है ax square plus bx plus c is equals to 0, ये है हमारे पास. रूट्स जो हैं इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो किस तरह फाइंड होंगे. बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला एंड बाय डिस्क्रिमिनेंट. क्वाड्रेटिक फार्मूला थोड़ा जो है वो लॉन्ग मेथड है और जो डिस्क्रिमिनेंट है वो शॉर्ट सा मेथड है. ओके, सो नाउ हियर डिस्कस सम केसेस ऑफ इट. केस नंबर 1. इफ बी स्क्वायर माइनस 4ac ग्रेटर देन 0 देन इट इज़ पॉजिटिव एंड इट इज़ नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर देन द रूट्स आर कॉल्ड रैशनल एंड अनइक्वल. अगर बी स्क्वायर माइनस 4ac हम मालूम करते हैं और 0 से तो बड़ा आता है मीन्स पॉजिटिव, और लेकिन कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनता उसका, सो हम कहेंगे जो भी हमने रूट्स फाइंड किए हैं वो रैशनल और अनइक्वल हैं. ओके, एग्जाम्पल लिए हमने इसकी 2x स्क्वायर माइनस 7x प्लस 3 इज इक्वल्स टू 0. और इस क्वेश्चन को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं विदाउट सॉल्विंग एग्जामाइन द नेचर ऑफ द रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन 2x स्क्वायर माइनस 7x प्लस 3 इज इक्वल्स टू 0. ये दोनों फॉर्म में हमें क्वेश्चन गिवन हो सकता है. मीन्स विदाउट सॉल्विंग तो हमारे पास जो 3 बेसिक मेथड्स हैं उन्हें यूज़ किए बिना हम किस तरीके से रूट्स फाइंड कर सकते हैं. ठीक है, हेयर d इज इक्वल्स टू बी स्क्वायर माइनस 4ac. सो ए बी की वैल्यू ए बी सी की वैल्यू हमने यहाँ से ले ली. ए की वैल्यू थी 2, बी की वैल्यू थी -7 एंड सी की वैल्यू थी 3 इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन से. ठीक है, देन डी में डी इज इक्वल्स टू बी स्क्वायर माइनस 4ac. इस पूरी इक्वेशन में हमने ए बी सी की वैल्यू पुट की, इसको सॉल्व किया, आंसर आया डी इज इक्वल्स टू 25. सिंपल हमने इसको सिंप्लीफाई किया. सो डी इज इक्वल्स टू 25 ग्रेटर देन 0. 25 जो है वो ग्रेटर देन 0 है विच मीन्स इट इज़ पॉजिटिव है एंड हैज़ अ परफेक्ट स्क्वायर ऑफ 5. 5 का परफेक्ट स्क्वायर भी है क्योंकि 5 5 से 25 होता है. सो इट्स नेचर ऑफ रूट्स आर रैशनल एंड अनइक्वल. जैसे कि अभी हमने पहले वाले केस में किया था कि जो भी हमारे पास डी की वैल्यू आएगी पॉजिटिव और परफेक्ट स्क्वायर आएगी तो वो रूट कहलाएंगे रैशनल एंड अनइक्वल. सो ये भी 20 इज इक्वल टू 25 है मीन्स इसके रूट्स जो हैं वो अनइक्वल और रैशनल है. केस 2. If b square minus 4ac greater than 0 that is positive and it is not a perfect square then the roots are irrational and unequal. एग्जाम्पल से डिस्कस करेंगे इसे हम. एग्जाम्पल लिए 2x स्क्वायर माइनस 8x प्लस 3 इज इक्वल्स टू 0. डी लेगा हमने डिस्क्रिमिनेंट b स्क्वायर माइनस 4ac. इसमें हमने a b c की वैल्यू पुट करनी है. a b c 2 माइनस 3 a b c तीनों की वैल्यूज पुट की, सिंपल सिंप्लीफाई किया, आंसर आया d इज इक्वल्स टू 40 डेट इज़ ग्रेटर देन 0. हमने एक्सप्लेनेशन में यहाँ पे लिखा द गिवन डिस्क्रिमिनेंट 40 ग्रेटर देन 0 डेट इज़ पॉजिटिव बट नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. सो द रूट्स ऑफ द गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन आर रियल इररेशनल एंड अनइक्वल. जैसे हमने इसके केस में कहा था कि जो भी रूट्स आएंगे अगर हमारे पास d ग्रेटर देन 0 आएगा लेकिन परफेक्ट स्क्वायर नहीं आएगा तो उसके रूट्स को हम बोलेंगे इररेशनल एंड अनइक्वल. वही बात हमने लिखी है रियल इररेशनल एंड अनइक्वल. केस नंबर 3 हमारे पास इफ बी स्क्वायर माइनस 4ac इज इक्वल्स टू 0 दैन दी रूट्स आर रैशनल एंड अनइक्वल. एग्जाम्पल में एक्सप्लेन करते हैं. 4x स्क्वायर माइनस 4x प्लस 1 इज इक्वल्स टू 0 और विदाउट सॉल्विंग एग्जामाइन द नेचर ऑफ द रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन दैट इज 4x स्क्वायर माइनस 4x प्लस 1 इज इक्वल्स टू 0. ओके, सो हमने डिस्क्रिमिनेंट लिया है इस गिवन इक्वेशन का. डी इज इक्वल्स टू बी स्क्वायर माइनस 4ac. इसमें हमने ए बी सी की वैल्यू पुट की है 4 माइनस 4 एंड पॉजिटिव 1. ए बी सी की वैल्यू हमने पुट की इसमें डी इज इक्वल्स टू बी स्क्वायर माइनस 4ac वाली इक्वेशन में. इसे सिंप्लीफाई किया, आंसर आया 0. इट मीन्स द रूट्स आर रियल एंड इक्वल. केस नंबर 4 है हमारे पास. इफ बी स्क्वायर माइनस 4ac लेस देन 0 दैट इज नेगेटिव देन द रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन आर इमेजनरी एंड अनइक्वल. इमेजनरी मीन्स आयोटा की फॉर्म में आएंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर की फॉर्म में आएंगे. इसकी एग्जाम्पल करते हैं.
एग्जाम्पल है हमारे पास 2x² + 2x + 3 = 0. Without solving, examine the nature of the roots of the quadratic equation 2x² + 2x + 3 = 0. Here discriminant हमने लिया b² - 4ac. d = ये हमने a b c की वैल्यू पुट की, हमने इसे सिंप्लीफाई किया, आंसर आया d = -20. Thus d = -20, that is negative and not a perfect square. So the nature of the roots are imaginary and unequal. Imaginary अभी मैंने आपको बताया, imaginary रियल नंबर्स नहीं होते हैं. सो d की वैल्यू हमारे पास 20 आई है. एक तो ये नेगेटिव है, दूसरा इसका कोई भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है. मीन्स हम इसे कहेंगे इसके जो भी रूट्स हैं वो अनइक्वल हैं और इमेजनरी हैं.